नमस्कार, मैं हूँ राज शर्मा, आपके चैनल दिव्य सूरज आयुर्वेद पे। आज मैं लाया हूँ आपके लिए इस कोरोना महामारी में कोरोना से जूझ रहे देश के करोड़ों साथी, माता-बहन सभी के लिए ये दवा है कि आप इस दवा को आज़मा के, खा के और आप घर में अपने आप को स्वस्थ रख सकती हैं या जो बीमार हैं, वो स्वस्थ हो सकते हैं। इसलिए कोरोना महामारी में लोगों को बुखार से परेशानी है और सीना में कफ हो जा रहा है, सीना में परेशानी है, खाँसी है। तो आज मैं बताने जा रहा हूँ कि आपके सीना में परेशानी और जो कफ है, वो कफ के चलते जो परेशानियाँ हैं, वो जल्दी ठीक हो जाएगा। बहुत पहले से ऐसा देखता आ रहा है पूरे विश्व के लोग कि आयुर्वेद में सब चीज़ का इलाज है, सब चीज़ का इलाज है। सदियों से चलता आ रहा है आपका आयुर्वेद। देवी देवताओं ने भी आयुर्वेद को ही माना, जड़ी बूटी को ही माना। इसलिए आपके लिए, हमारे लिए, हम सब के लिए आयुर्वेद से बेहतर और कुछ नहीं। तो जिन भाइयों को कफ से बहुत ज़्यादा परेशानी हो, मैं उनको बता रहा हूँ कि आप स्वसारी क्वाथ मंगा लें और गिलोय का क्वाथ ये मंगा लें और दोनों का क्या है, अर्क बना लें। 1-1 लीटर पानी में उसे क्या है, 1-1 मुट्ठी आप 1-1 लीटर पानी में डालेंगे तो डालने के बाद उसका अर्क बन जाता है। 1 लीटर पानी में जब उसको आप स्वसारी को रख के और खौलाएंगे तो खौलाने के बाद क्या है, वो आपको 250 ग्राम बच जाएगा। जब 250 ग्राम बच जाए तो उसको क्या है, थोड़ा थोड़ा लेकर पीजिए। गिलोय का क्वाथ उसको थोड़ा थोड़ा लेकर पीजिए। मैं बता रहा हूँ कि बहुत जल्दी आप ठीक हो जाएंगे, बहुत जल्दी आपके ऊपर ये काम करेगा। ये जो इमरजेंसी में पिलाने वाला चीज़ है, ये किसी भी तरह की परेशानी आपके साथ अगर है कफ से रिलेटेड तो आप इसको ले सकते हैं। कोरोना से काफ़ी जनता परेशान है, आप सभी परेशान हैं और आप सभी के लिए हम सब एक एक मेडिसिन का तलाश कर रहे हैं और आपको अपने चैनल पे आके और बता रहे हैं कि आप इस तरीके से अपने आप को बचाएं। तो आप स्वसारी क्वाथ और गिलोय का क्वाथ को पिलाएं। पिलाने से आपको कफ से बिल्कुल ही निजात मिल जाएगी। बाकी रही कि जनरल वे में जिनको खांसी है और खांसी जुकाम रहता है, ठंडा का दिन है, तो ठंडा के दिन में भी खांसियाँ होती रहती है, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि उसमें आप स्वसारी चिरकुटा